जो है आपने मोहर्रम के बारे में जो है मीटिंग करी क्या आपने कहा और कैसे आपकी तैयारियां आपने बताई आज मुमरा स्टेशन की तरफ से मोहर्रम के आज मीटिंग रखी गई थी जिसमें हमारी मुमरा चौथा की तमाम मंजूमों ने हिस्सा लिया इसके साथ साथ जमात ने भी इसमें शामिल होकर खासतौर से मुमरा पुलिस को सारी जानकारियाँ दी है और इन बेहतरीन ढंग से मुहर्रम मुनसिब होगा उमरा गोखा में उम्मीद है किस तरीके से ये तैयारियां की गई है कहाँ से ये जुलूस निकलेगा और कितनी आपकी सबीलियाँ और वो सब रहेगा जुलूस निकलता है ये दोनों जगह से उठकर ये जुलूस सारी संजीवने शामिल होते हुए निकलती है जिसमें बागे जहरा से भी कुछ लोग शामिल होते बहमद से भी कुछ लोग शामिल होते फिर आगे गौसा चौकी के पास एक हमारे पुराना ताजिया है वहाँ पर वो उसमें शामिल होते हैं उसके आगे जामनगर से एक क्राउड जहाँ शामिल होता है इसके अलावा जो हमारे शबीर भाई हैं विरोची हैं उनका उनका जो ग्रुप है वो वहाँ से कवस्थमार में एंटर हो जाता है गजवान नगर और ये जरूर जो है सुहाना पहुंचता सुहाना ने नमाज के फौरन बाद एक मेजर जुलूस की शक्ल में ये जुलूस उठता हुआ फिर अमृत नगर है शंकर मंदिर है संजय नगर है उठता हुआ आनंद कोलीवाड़ा में से मिलता हुआ ये जुलूस अपनी शक्ल देता हुआ सीधा जीवन बाग पहुंचता है जीवन बाग में हमारे भुफी से एक शादिया आता है और एक जीवन बाग से ऊपर से आता है एक शादिया फिर इसमें शामिल होकर ये रेती मंदिर का इतना जुलूस की जो तैयारियां हैं वो कितने बजे से शुरू हो गया आपका जुलूस जो है कितने बजे से शुरू होगा तो समझ लीजिए ग्यारह बजे से तैयारियां शुरू हो जाती है लेकिन मेजर जुलूस जो है वो दोहर की दमाज के बाद लेकिन एक ये जुलूस उठा सर ने कहा था कि आप लोग में आप लोगों में जो तैयारियां अच्छी तरीके से होती है पर आपके भी उसमें कुछ वॉल्टियर्स वगैरह रहे हैं जो वॉल्टियर्स होते हैं हर अंजुम के वॉल्टियर्स होते हैं वो सोशल हमारे फील्ड में काम करने वाले वो भी हमारे उसको वॉलेंटियर्स होते हैं और बेहतरीन ढंग से हम लोग उसका मैनेजमेंट करते हैं पुलिस स्टेशन का बहुत कॉम्परेशन होता है पुलिस को ज्यादा फोर्स लगाने की तो जरूरत नहीं पड़ती एक्स्ट्रा फोर्सेस मंगा लेते हैं उनको और बेहतरीन ढंग से एक तरफ का ट्रैफिक बंद हो जाता है सर आज पोलीस स्टेशन मध्ये शिया कम्युनिटी तर्फे आज इथे मीटिंग ठेवण्यात आली होती यांच्या जुलूस बद्दल यांनी काही नियोजन आणि तयारी सांगितलं आपण काय म्हणणं याच्या बाबत आणि कुठे विसर्जन होणार याबाबत माहिती बरेच पदाधिकारी आणि त्यांना येणारा जे अडचणी आहे त्याच्याबद्दल आमची चर्चा असतील आणि आपण नक्कीच त्यांनी जे त्यांच्या ज्या अडचणी मांडलेल्या आहेत ते आपण ज्या त्या विभागाला पत्र देऊ ते सोडवण्याचा आपण त्याचप्रमाणे आपण व्हॉट्सअप ग्रुप तयार करणार आहोत काही एखादी घटना घडली तर त्या मेसेज आपल्याला लगेच पोलिसांपर्यंत पण पोहोचवेल आणि जे पदाधिकारी आहेत बरोबर पदाधिकारी त्यांच्याकडनं पण जे काही डिस्कशन आहे ते लगेच तात्काळ त्याच वेळेला पोलिसांना पण सर आता याच्या पुढे पण आपली कोणती मीटिंग होणार आहे का यांच्या बरोबर त्यानंतर एकदा आपण पुन्हा एकदा पुन्हा अडचणी काय असू शकतात त्याविषयी पुन्हा एकदा आपण आढावा घेणार आहोत थँक्यू सर